चलिए खबर में आगे बढ़ेंगे। अब बात करेंगे धार की, जहां के अमझेरा में जल्द बारिश के लिए ग्रामीणों ने एक अनोखा टोटका अपनाया है। ग्रामीणों ने एक गधे को लाल रंग लगाकर हार फूल माला पहनाकर गांव की सड़कों पर निकाला। वहीं बीच रास्ते से एक शख्स को गधे पर बैठाकर शमशान तक ले गए। आपको बता दें, इसके बाद में गधे को उल्टा घुमाया गया। और आपको बता दें कि ग्रामीण इस तरह से टोटके जल्द बारिश होने के लिए करते हैं। अब देखने वाली बात यह होगी कि ग्रामीणों के टोटके के बाद में बारिश जल्द होती है या नहीं, या फिर ग्रामीणों का टोटका सिर्फ अंधविश्वास बनकर रह जाएगा। तो गधे का श्रृंगार कर उसे गांव भर में घुमाया गया। बता दें आपको, जहां पर बारिश के लिए, जल्द बारिश के लिए ये टोटका अपनाया गया था। इसके बाद में एक युवक को भी गधे पर बैठाया गया और शमशान घाट तक लेकर गए। अब ऐसे में देखने वाली बात ये होगी कि इस टोटके के बाद में क्या वाकई बारिश जल्दी होती है, या फिर ये सिर्फ महज अंधविश्वास लोगों का बनकर रह जाएगा। भोपाल में करीब 12 हुक्का लॉन्च बार जो है उस पर छापा